खबर जनपद चंदौली के मुगलसराय से है, जहां पुरी से नई दिल्ली जा रहे पुरुषोत्तम एक्सप्रेस में टीटीई की दबंगई का मामला सामने आया है। यात्रियों का आरोप है कि स्टेशन के टीटीई ने ट्रेन की बोगी में घुसकर करीब आधा दर्जन यात्रियों से हजारों रुपए मारपीट कर छीन लिए, जिसकी शिकायत यात्रियों ने जीआरपी से की है। फिलहाल जीआरपी ने मामले को दर्ज कर कार्रवाई में जुट गई है। एईजे न्यूज के लिए चंदौली से अशोक जायसवाल की रिपोर्ट। दरवाजा यहाँ क्या करने आए हैं? हम यहाँ पे मुकदमा लिखवाने आए। किसके खिलाफ? टीटी को खिलाफ। क्यों लिखवा रहा है? क्योंकि उनने हमारे पैसे छीने। और आप कितने लोग हैं? हम 8 लोग हैं। सारे लोगों का पैसा छीना गया है? 8 लोगों का पैसा गया। अभी पुलिस क्या कह रही है? पुलिस ये कह रही है कि हम मुकदमा भेज रहे हैं। खबर जनपद हरदोई से है, जहां पर कोतवाली बेनीगंज के प्रतापनगर बघौली मार्ग पर मोटरसाइकिल से पति के साथ दवा लेकर वापस अपने घर जा रही महिला को कंबाइन ने टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। मामला बघौली थाना क्षेत्र के नथान खेड़ा निवासी योगराज यादव की पत्नी सुनीता उम्र लगभग 35 वर्ष, जो कि दवा लेकर मिश्रिक से वापस अपने घर नथान खेड़ा जा रही थी। कोतवाली बेनीगंज के प्रतापनगर बघौली मार्ग पर किसान सेवा केंद्र टंकी के पास सामने से आ रही तेज रफ्तार कंबाइन मशीन ने टक्कर मार दी, जिससे सुनीता की मौके पर ही मौत हो गई। जब सुनीता की मौत की खबर सुनकर मौके पर पहुंचे परिजनों ने शव सड़क के किनारे रखकर जाम लगा दिया। वह कंबाइन चालक को सुपुर्द करने की मांग करने लगे। मौके पर पहुंचे बेनीगंज कोतवाल शैलेंद्र सिंह ने परिजनों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया, जिसके बाद पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर शव को पोस्टमार्टम के लिए हरदोई भेज दिया है। एईजे न्यूज के लिए संतोष मिश्रा की रिपोर्ट।